नमस्ते दोस्तों, मैं प्रदीप ढुल प्रदीप पाई आयुर्वेदिक केंद्र से। जैसा कि आजकल का मौसम चला हुआ है, सर्दियों का मौसम। इस मौसम में आमतौर पर नज़ला, जुखाम, खांसी प्राय हो जाते हैं, जिसका मुख्य कारण है नाक में धुल जाना, रात्रि जागरण। सर्दी का वातावरण इसमें मुख्य तौर पर दिखाता है, मौसम का बदलाव। तो आज हम आपके साथ एक योग साझा कर रहे हैं। योग के घटक इस प्रकार हैं। इसके अंदर संजीवनी वटी, परवाल पिष्टी 10 ग्राम, लक्ष्मी विलास रस, श्वास कुठार रस, गोदंती भस्म, विषाण भस्म, इसको हम मृगश्रृंग भस्म भी कहते हैं, शीतोपलादी चूर्ण, त्रिकुटु चूर्ण, और इसके अंदर एक मुख्य घटक डाल रहे हैं अबरक भस्म सहस्त्रपुटी। यह योग किसी भी प्रकार का नज़ला, जुखाम, खांसी या इम्यून सिस्टम का कमज़ोर हो जाना, उसमें 100% कार्य करेगा। इसके अंदर इसका हम अनुपान शहद के साथ देंगे। जो मधुरिका है, इसके मुख्य शहद के मुख्य कंटेंट्स हैं अश्वगंधा, अर्जुना, सोमलता, जो प्राय खांसी के रोगों में काम आता है। यदि आप या आपका कोई परिचित इस प्रकार का योग बनाना चाहे या किसी भी प्रकार की सहायता आयुर्वेद से संबंधित चाहता है, तो ऊपर दिए गए नंबर पर संपर्क करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।